दोस्तों, क्या आपके फ़ोन के भी स्पीकर की आवाज़ जो बिल्कुल लो हो चुकी है और आपको बिल्कुल सुनाई नहीं देता है। आप मूवी वगैरह देखते हैं, आपको बिल्कुल आवाज़ नहीं आती है, या जब आपको कोई कॉल करता है तो बिल्कुल आपको कॉल की आवाज़ नहीं आती है, किसी टाइम कॉल आ जाता है, कोई पता ही नहीं चलता है। तो आज मैं आपको बहुत ही अच्छी तरीके से बताने वाला हूँ। कहीं आपको सर्विस सेंटर मोबाइल ले जाने की ज़रूरत नहीं है, नहीं आपको मोबाइल खुलवाना है आप अपना। आप 2 सेटिंग मैं आपको बताऊँगा जिससे आप अपने फ़ोन की आवाज़ बहुत ही अच्छी तरीके से बढ़ा सकते हैं। 500 गुना तक आप जो है अपने फ़ोन की आवाज़ बढ़ा सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। फर्स्ट सेटिंग बताऊंगा, सेकंड सेटिंग जो बताऊंगा वो उससे भी बढ़िया है। तो दोनों सेटिंग को आपको अच्छी तरीके से देखना है और मैं आपको बहुत ही अच्छी तरीके से बताने वाला हूं कि अपने फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ जो 500 गुना कैसे तेज़ कर सकते हैं। आपके फ़ोन में कचरा भी नहीं भरा हुआ है, तब भी जो है आपके फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ बिल्कुल लो हो चुकी है। तो आज आप बहुत ही अच्छी तरीके से इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो सिंपली आपको अपने फ़ोन में मेन सेटिंग को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी सेटिंग आपको ओपन कर लेना है, जो आपको सभी मोबाइल में दी जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं सेकंड नंबर पर एक्सेसिबिलिटी सेटिंग आपको देखने को मिल रही है। तो सिंपली आपको इस वाली सेटिंग को ओपन कर लेना है। इस वाली सेटिंग को ओपन करते यहाँ पर आपको हियरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। हियरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करते यहाँ पर आपको ऑडियो बैलेंस यहाँ पर लिखा हुआ देखने को मिल रहा है। सिंपली आपको इसको कन्वर्ट नहीं करना है, या लो भी नहीं करना है, इसको हाई भी नहीं करना है। मोनो ऑडियो इसको आपको ऑन कर देना है इस तरीके से। ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको अपने फ़ोन की स्पीकर चेक करना है। अगर अभी भी आपके फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ नहीं बढ़ी है तो दूसरी सेटिंग से आपके फ़ोन की आवाज़ बहुत ही अच्छी तरीके से बढ़ जाएगी। तो दूसरी सेटिंग को अच्छी तरीके से ध्यान में देखिए आप। यहाँ पर आपको प्ले स्टोर से जाकर एक ऐप डाउनलोड करना है। देख सकते हैं आप, ये वाला ऐप आपको यहाँ पर डाउनलोड करना है और इसको इस तरीके से डाउनलोड करके ओपन कर देना है। हमारे मोबाइल में ये पहले से ही डाउनलोड है, इसलिए क्योंकि हम इस ऐप को यूज़ करते हैं। हमने अपने फ़ोन की खुद इस ऐप से आवाज़ जो है बढ़ाई है अपने फ़ोन की। तो यहाँ पर बूस्टर वाला ऑप्शन आपको शो हो रहा होगा। सिंपली हमारे मोबाइल में पहले से ही ऑन है क्योंकि इस ऐप को हम पहले से यूज़ करते हैं। सिंपली आपको इस ऐप को डाउनलोड करके बूस्टर वाला ऐप जो है ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद अब यहाँ पर आपको 125, 150, 175 मैक्स यहाँ पर आपको आवाज़ बढ़ाने के ऑप्शन दिए जाते हैं। सिंपली आपको पहले 125 पे क्लिक करना है। 125 पे क्लिक करने के बाद आपको अपने मोबाइल में कोई सॉन्ग बजाना है। अगर आपको ज़्यादा आवाज़ बढ़ी हुई नहीं लग रही है तो आपको 150 कर देना है। 150 के बाद 175 कर देना है। मैक्स का मतलब होता है 500 गुना अपने फ़ोन की आवाज़ तेज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये दूसरी सेटिंग आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि यहाँ पर आपको 500 गुना अपने स्पीकर की फ़ोन की आवाज़ जो है तेज़ करने का ऑप्शन दिया जाता है। तो यहाँ पर आपको मैक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपके फ़ोन की स्पीकर आवाज़ जो है चेक करना है। अच्छी तरीके से आपके फ़ोन की आवाज़ जो है बढ़ जाएगी अपने स्पीकर की। कहीं सर्विस सेंटर ले जाने की ज़रूरत नहीं है, अपने घर पर ही अपने फ़ोन से खुद ही अपने स्पीकर की आवाज़ बढ़ा सकते हैं। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं दूसरी वीडियो में। धन्यवाद।